सोचो, जिस एसी को आप कबाड़ समझ रहे हो, अगर उसी के अंदर ही सोना छुपा हो। ऐसा ही कुछ होता है साउथ कोरिया के एक बंदे के साथ, जिसके घर में पड़ा हुआ था 20 साल पुराना एलजी का एक एसी, जो किसी कोने में ऐसे ही पड़ा हुआ था। तभी वो सोचता है क्यों ना इसको खोलकर देखा जाए, आखिर इसमें ऐसा है क्या। जब वो बंदा उस एसी को खोलता है तो उसके फ्रंट में एक लोगो बना होता है, जो उसे काफी ज्यादा भारी फील होता है। तभी उसे एक बात याद आती है, जिस बंदे ने उसे एसी डिलीवर की थी उसने एक बात कही थी कि इसके अंदर कुछ % सोना भी है। उसको तो ये चीज मजाक लग रही थी, लेकिन जब वो गोल्ड की शॉप पर लेके जाता है तब उसे गोल्ड वाला कहता है कि इसके अंदर टोटल 24 कैरेट का प्योर गोल्ड है, जिसकी कीमत 40,000 रुपए से भी ज्यादा है।